तो ये वही घिसा पिटा पेपर प्लेन। अब मजा नहीं आता, लेकिन इसमें जरूर मजा आएगा क्योंकि ये प्लेन पक्षी की तरह दिखता भी है और पक्षी की तरह उड़ता भी है। तो चलो फटाफट इसको बना लेते हैं, उसके बाद इसकी टेस्टिंग करेंगे। इसको बनाना बहुत ही ज्यादा सिंपल है, बस आप लोग को इसके कटिंग पे ध्यान देना है, ठीक है। तो चलो अब फटाफट इसके विंग्स को बना लेते हैं। अब यही सेम टू सेम कटिंग इसके पूंछ में भी लगा देना है। ऑलराइट, ये बन के रेडी है, लेकिन इसको उड़ाने से पहले प्लीज दोस्तों इसको लाइक कर दो, ये बहुत ही लड़का मेहनत कर रहा है। यार देख सकते हो ये काफी अच्छी तरीके से फ्लाई कर रहा है, इसके लिए लाइक तो बनता है।